रेस्पिरेटरी सिस्टम से संबंधित जो भी समस्याएं हैं, जैसे कि बहुत ज़्यादा खांसी होना, बलगम निकलना, बहुत ज़्यादा खांसी के कारण बलगम में खून का आना, तो इसमें अर्जुन की छाल एक बहुत अच्छी औषधि है। इसमें आप अर्जुन की छाल का पाउडर केवल अकेले भी ले सकते हैं या इसमें वासा चूर्ण को भी मिलाकर ले सकते हैं। तो अर्जुन का चूर्ण 2 ग्राम और वासा चूर्ण भी 2 ग्राम लें। मिला करके इन दोनों को साथ में सेवन करें। इसे आप शहद के साथ भी ले सकते हैं, क्योंकि शहद आपके कफ को शमन करने का काम करते हैं। और साथ ही साथ इसको शहद ना मिले तो आप गुनगुने जल के साथ भी सेवन कर सकते हैं सुबह शाम। आपके रेस्पिरेटरी सिस्टम के लिए बहुत ही लाभकारी होगा।